सब कुछ खोने के बाद खुद को फिर से पुनर्निर्माण करने का डिसीजन लिया हूँ मैं, और आज है उसका पहला दिन। तो हेलो दोस्तों, मैं हूँ सहांश और आप सभी का स्वागत है मेरा इस नया सफर रिवील माई सेल्फ इन 90 डेज चैलेंज में। मैं इस 90 दिनों के सफर में अपने आप को फिजिकली, मेंटली और फाइनेंशियली ट्रांसफॉर्म करूंगा, और ताकि मैं डिसिप्लिन और कंसिस्टेंसी से इस चैलेंज को पूरा कर पाऊँ, इसलिए मैंने अपना एक डेली रूटीन बनाया है। रोज सुबह 5 बजे सो के उठना है और उसके बाद चले जाना है रनिंग और एक्सरसाइज करने, ताकि मेरा फैट लॉस हो और मैं मसल बिल्डअप कर पाऊँ। फिर मैं घर आके हेल्दी नाश्ता करूंगा और टाइम होते चला जाऊंगा जॉब पे। मेरा जॉब ज्यादातर ही बाहर ही रहता है, इसलिए मुझे लंच हमेशा बाहर ही करना पड़ता है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा वो भी टाइम पर हो जाए। जॉब से घर वापस आके मैं नहा धो के 15 मिनट बुक रीडिंग करूंगा, ताकि मैं अपने आप को मेंटली और बेहतर बना पाऊँ। उसके बाद मैं रात को डिनर टाइम पे करूंगा और अपना सारा काम खत्म करके सोने चला जाऊंगा।